आंटी जे किड्स, तुम लोग क्या कर रहे आंटी हो? जी आप स्नोरिंग कर रही थी। सच? स्नोरिंग क्या होती है? आओ मैं बताती हूँ। ओके। स्नोरिंग तब होती है जब नाक के अंदर हवा ब्लॉक हो जाती है ओह। और जब हवा स्क्वीज होती है तो फनी साउंड्स आती हैं। ओह। तुम लोग बेबी बिलियन ऐप पर भी ये सब सीख सकते हो। हाँ? आप किसने स्नोरिंग किया?